Good morning, students. So now we are starting with our topic of single cell protein. We have already done yeast and mushrooms. Today we will be doing production of algal proteins. Alga is also a single cell protein, and it is very much nutritious. So we will talk about today about the chlorella and spirulina. Maybe we will complete chlorella first and then spirulina in the next topic, but let's start with our main topic of the alga production. Chlorella is the cyanobacteria, and it is a unicellular eukaryote. It grow autotrophically and synthesize food by taking energy from the sunlight or artificial light. Why we are talking about artificial light? If we have to produce it in the vicinity where we want to grow the alga and sunlight is not available, so we can provide the artificial light. Carbon source is always carbon dioxide, and nutrients, the alga will get the nutrients from carbohydrates which is present in the growth medium. It can be added externally, or it can be present in your media naturally also. Depending upon the media, you have to add the carbohydrates. In a few countries, cultivation of algae is carried out in large trenches, particularly in sewage oxidation pond by using sunlight or in artificial illumination conditions. अब हम बात कर रहे हैं सिंपल वे से कि कुछ कंट्रीज जो डेवलप्ड हमारी कंट्रीज हैं, डेवलपिंग कंट्रीज हैं, उनमें क्या हो रहा है. हम बोलते हैं कि वेस्ट बहुत ज़्यादा है, सीवरेज वेस्ट बहुत ज़्यादा है. तो सीवेज का जो वेस्ट रहता है, पानी रहता है, सीवेज के पानी को ट्रेंचेस मीन्स छोटी छोटी सी एक खाइयाँ बना दी जाती हैं, और उसके अंदर उस सीवेज वाले पानी को छोड़ दिया जाता है. एक तरह से वो एक कुछ टाइम के बाद उसमें एल्गी ग्रो हो जाती है. यू मस्ट हैव सीन दिस काइंड ऑफ एल्गी ग्रोन इन द ट्रेंचेस और इन द स्मॉल पॉन्ड्स. लेकिन ये तो एक एल्गी ऐसी भी हो सकती है विच इज़ नॉट द असेंशियल वन. हम बात करेंगे कि हमें क्लोरेला चाहिए या हमें स्पायरुलिना चाहिए. लेकिन एल्गी अपने आप ऐसे अगर पानी खड़ा रहे काफ़ी टाइम तक, तो एल्गी वैसे भी उग जाती है. बट दिस इज़ नॉट नेसेसरी दैट दिस इज़ द यूजफुल एल्गी. सो process is the same, but we have to inoculate algae. So chlorella की बात करेंगे तो हम ये chlorella की बात कर रहे हैं कि ये एक pond है जो artificially create किया गया है, because you can see here कि wall बनी हुई है और इसमें algae उग गई अपने आप. algae biomass जो है, इसके जो main characteristics हैं वो हैं, algae grows autotrophically. It requires low intensity of light, temperature required is 35 to 40 degree centigrade, and pH required is 8.5 to 10.5. Cultivation in large trenches of sewage oxidation pond is the economical way to grow the algae. Chlorella stains are being used for variety of application in biotechnology. It's very useful. Due to their heavy, high protein content, they serve to improve protein deficiency. And it can be used as feed for production of animal protein. अब आप ये सोच रहे होंगे, I am saying that algae is the single cell protein. And here I am using this word feed. Feed क्या होता है? जो हम जानवरों को खाना खिलाते हैं, that is a feed. So why it is so? Because we are using sewage water. Sewage oxidation ponds में जो algae उगती है वो हम food खाने में use नहीं कर सकते. इसीलिए अगर सीवेज ऑक्सीडेशन पॉन्ड यूज़ किया गया है, उसमें एल्गी उगी है, क्लोरेला को उगाया गया है, दैट कैन बी यूज ओनली एज ए फीड. सो इन मेनी कंट्रीज स्ट्रेन्स ऑफ क्लोरेला आर यूटिलाइज्ड फॉर सीवेज ऑक्सीडेशन एंड वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट. इससे क्या हुआ, जो वेस्ट वाटर का ट्रीटमेंट भी हो गया, क्योंकि जो भी उसके अंदर वेस्ट थी, जो भी उसके अंदर न्यूट्रिशन बचे थे सीवेज वाले पानी के अंदर, सीवेज वाला पानी जो आपके घरों से वेस्ट से जाता है, टॉयलेट से जाता है, किचन से जाता है, दोज ऑल आर इंक्लूडेड इन द सीवेज ऑक्सीडेशन पॉन्ड्स. तो इस तरह से पानी का रीयूज भी हो जाता है और एनवायरमेंट भी बचता है. फॉर कल्टिवेशन ऑफ एल्गी ऑन सीवेज वेस्ट, ऑक्सीडेशन पॉन्ड्स आर प्रिपेयर्ड वेयर सीवेज इज अलाउड टू एक्युमुलेट. इट इज अवेटेड टिल मिक्स्ड कल्चर ऑफ एल्गी ग्रो
और इनोकुलेटेड विद ए सिंगली प्रिपेयर्ड एल्गल कल्चर, तो अगर आप या तो वेट करेंगे तो उसमें नेचुरली एल्गी उग जाएगी, फिर आपको चेक करना पड़ेगा और आपको एल्गी को सेपरेट करना पड़ेगा। अदरवाइज आप क्या कर सकते हो, आपको जो एल्गी उगानी है आप आर्टिफिशियली उसमें वो ऐड कर सकते हो ताकि वो मल्टीप्लाई होकर सारे पॉन्ड में फैल जाए। फॉर एग्जाम्पल इन जापान मिक्स कल्चर ऑफ क्लोरेला लेप्सोइड्स एंड सस्टेनेबल ऑब्लिगर्स वॉज डिवेलप्ड इन ओपन पॉन्ड सिस्टम, लेकिन हम इसमें क्लोरेला को ही इम्पोर्टेंस देते हैं क्योंकि क्लोरेला में प्रोटीन ज्यादा होती है। फॉर फैक्टर्स इफेक्टिंग बायोमास प्रोडक्शन, दीज आर दी मेन इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स, इल्यूमिनेशन लाइट, लाइट का होना बहुत ज़रूरी है एल्गी के लिए। अगर आप सनलाइट नहीं आती वहाँ पे तो आपको आर्टिफिशियल लाइट प्रोवाइड करनी पड़ेगी। लाइट की इंटेंसिटी कितनी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा हाई लाइट भी नहीं चाहिए, बहुत कम भी नहीं चाहिए। सप्लाई ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इज़ वेरी मच असेंशियल, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड ही है जिससे एल्गी कार्बन लेगी और उसका साइकल्स मेटाबॉलिक साइकल्स चलेंगे। कंसंट्रेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड डिफर इन डिफरेंट कंडीशंस, फॉर एग्जांपल इन एल्कलाइन लेक लेक टेक्सोको इन मैक्सिको हैज हाई कंसंट्रेशन ऑफ सोडियम कार्बोनेट, ऑन द अदर हैंड एल्गल ग्रोथ इज लिमिटेड एज अ रिजल्ट ऑफ लिबरेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड एंड अमोनिया बाय बैक्टीरियल एक्टिविटी। तो अगर वहाँ पे बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा है, आपने जो पानी है उसके अंदर बैक्टीरिया बहुत हैं और उसके अंदर इसलिए अमोनिया रिलीज़ बहुत ज़्यादा हो रहा है या कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा रिलीज़ हो रहा है तो भी एल्गी की ग्रोथ कम होगी वहाँ पे। तो अगर आपके एल्गी की ग्रोथ कम हो रही है यू कैन चेक आउट दी अदर पैरामीटर्स कि ऐसा क्यों है, इट कैन बी ड्यू टू बैक्टीरियल एक्सेस ऑफ ए बैक्टीरियल एक्टिविटी ऑल्सो। नाइट्रोजन सोर्स that is the ammonium salts or nitrates which you can add to increase your biomass yield, agitation of growing cells to maintain cell in suspension, जितना भी आपका पानी है जिसमें आप एल्गी उगा रहे हो उसका एजिटेशन, उसको बार बार हिलाना बहुत ज़रूरी है ताकि अच्छी तरह से एरिएशन होती रहे। दिस site which I mentioned here was Spirulina information, you can see this site also here, they have given a very good video, I will also show you later on, but now I am giving you this information that you can check out this site also for more information. Biomass yield ranges between 12 to 15 grams per meter square per day on dry weight basis. हमने dry weight क्या रहता है, अगर आपने algae को harvest कर लिया उसके बाद आप उसको sun dry करके उसके बाद उसका weight लेंगे तो हम उसकी बात कर रहे हैं कि ये dry weight basis के ऊपर, क्योंकि अगर हम wet weight की बात करेंगे तो उसके अंदर बहुत सारा moisture रहता है। As obtained with Spirulina maxima and Sandismus quadricunda grown in outdoor pond conditions. ये हमने dry weight उस बताया है Spirulina का। Mass cultivation of algae has been started in many countries such as Japan, West Germany, Mexico, Czechoslovakia, India also. हमारे लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि इंडिया में algae की production बहुत अच्छी हो रही है और इसके जो main centers हैं वो है सबसे पहले नीरी नागपुर, that is National Environment Engineering Research Institute, which has developed a technique of cultivating alga in sewage oxidation ponds. इसके अलावा NBRI, इसमें भी है, जो हैदराबाद का सेंटर है इसमें भी एल्गी बहुत अच्छी उगाई जा रही है। नेशनल बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च इंस्टीट्यूट की बात कर रही हूँ और उसके बाद ये CFTRI, वेरी वेल नोन मैसूर का जो सेंटर है, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दैट देयर आर सो मैनी अदर सेंटर्स ऑल्सो बट वी आर जस्ट टॉकिंग अबाउट दी एल्गी सेंटर, एल्गी ग्रोन सेंटर। मैसूर हैव शोन दैट माइक्रो एल्गा सैंडिसमस एक्यूटस एंड स्पायरुलिना प्लांटेसिस कुड बी कल्टिवेटेड ऑन ए लार्ज स्केल एंड यूज एज फूड, नॉट फीड, फूड ऑल्सो दे कैन बी यूज। फीड तो हम कर ही करते ही हैं लेकिन फूड की तरह भी यूज कर सकते हैं, दे आर रिच इन प्रोटीन एंड देयर न्यूट्रिएंट वैल्यू इज कंपेरेबल टू कन्वेंशनल फूड्स। सो व्हाट दीज सेंटर्स व्हाट दे आर फॉलोइंग, हियर इज द फ्लो डायग्राम ऑफ दैट।
It's very important, and this I have taken from your book only. You can refer the book also, Plant Biotechnology book. Here, what is happening here? Sewage pani aaya. Sewage wala jo pani aapne ikattha kiya. उसके बाद उसकी प्राइमरी ट्रीटमेंट की जाएगी. प्राइमरी ट्रीटमेंट मीन्स उसमें से जो अगर उसमें पॉलीथीन है या बड़े सॉलिड पार्टिकल्स हैं दैट विल बी सेपरेटेड. यहाँ पे छन्नी लगी होती है मीन्स जहाँ पे इसकी प्रोसेसिंग कर रहे हैं. और फिर क्या होगा, फिर आप उसको एक पॉन्ड में भेज देंगे जो कल्चर पॉन्ड्स बोलते हैं. ये सब कल्चर पॉन्ड्स हैं. फर्स्ट जो पॉन्ड है उसमें ग्रीन एल्गी आप या तो इनोकुलेट कर सकते हैं या वेट कर सकते हैं कुछ टाइम के लिए कि वो खुद उग जाए. अदरवाइज आप खुद भी इनोकुलेट कर सकते हैं. अगर आपको लग रहा है कि आपका जो पानी सीवरेज पानी आया है उसमें न्यूट्रिशन कम है, क्योंकि डिपेंड करता है कि आपने सीवरेज पानी कहाँ से लिया है. अगर आपको लग रहा है उसमें न्यूट्रिशन कम है तो यू कैन ऐड दी न्यूट्रिएंट्स हेयर. जहाँ आपने सेपरेशन किया सॉलिड पार्टिकल्स का आप एडिशन भी कर सकते हैं न्यूट्रिशन की. अब पॉन्ड में चला गया. अब पॉन्ड में कुछ टाइम के बाद आप देखेंगे तो ग्रीन एल्गा के साथ ब्लू ग्रीन एल्गा, बीजीए मीन्स ब्लू ग्रीन एल्गा भी उग सकते हैं. फिर आपने तीसरा जो पॉन्ड है या तीसरी स्टेज मीन्स पॉन्ड यही है लेकिन टाइम टू टाइम क्या चेंजेस आ सकते हैं. कुछ टाइम के बाद उसके अंदर ब्लू ग्रीन एल्गा ज़्यादा डोमिनेट होगा. नॉन हाइड्रोकार्बोनेटेड बोलते हैं इसके, इसको ब्लू ग्रीन एल्गा डोमिनेटेड हो जाएगा. उसके बाद क्योंकि ये कार्बन डाइऑक्साइड यूज़ कर रहा है और ऑक्सीजन रिलीज कर रहा है, सनलाइट ले रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ कर रहा है, ऑक्सीजन रिलीज कर रहा है जैसे नॉर्मल प्लांट्स करते हैं. उसके बाद ब्लू ग्रीन एल्गा यहाँ पे काफ़ी जो कुछ टाइम के बाद ब्लू ग्रीन एल्गा ही इसमें ज़्यादा ग्रो होगा. और हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, ट्रीटेड वाटर फॉर इरीगेशन. यहाँ से हम दो चीज़ें कर सकते हैं. हम यहाँ से इस स्टेज से, इस स्टेज से, इस स्टेज से या इस स्टेज, किसी भी स्टेज से, इनमें से किसी भी स्टेज से हम एल्गा को, ग्रीन एल्गा को या ब्लू ग्रीन एल्गा को सेपरेट कर सकते हैं. एल्गी को आपने सेपरेट कर लिया यहाँ पे. और जब आपने यहाँ पे एल्गी को सेपरेट कर लिया तो उसके अंदर क्या बचा, बाकी का पानी बचा. कौन सा पानी, उस पानी के अंदर कुछ ना कुछ न्यूट्रिशन अभी भी बचे होंगे. तो वो पानी आप अपने प्लांट्स को, किसी भी इरिगेशन को, एग्रीकल्चर वाली लैंड को प्रोवाइड कर सकते हो. तो इस तरह से एल्गी को सेपरेट कर लेंगे. और ट्रीटेड वाटर जो रहेगा, ट्रीटेड वाटर मीन जो यहाँ से पानी आया है, क्योंकि आप टाइम टू टाइम इस पानी को इसके अंदर सफाई के लिए क्लोरीन वगैरह डालते रहोगे तो ये ट्रीटेड वाटर हो गया, साफ पानी है. अब इसको इरिगेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं. एल्गा को सेपरेट कर लिया. एल्गा को सेपरेट करके हमने, अगर आप देखें एल्गा बायोमास आपके पास आ गया, अब आप इसको फीड की तरह यूज़ करो, फूड की तरह यूज़ करो, या फर्टिलाइजर्स की तरह यूज़ करो, या फिर आप इसमें से कुछ भी डाइजेशन, एनारोबिक डाइजेशन के लिए कोई चीज़ें सेपरेट करो. दैट डिपेंड्स आप क्या यूज़ करना चाहते हो. फूड के लिए आप तभी यूज़ कर सकते हो अगर वो पानी साफ है, नहीं तो आप इसको जो सिंगल सेल प्रोटीन जो आपने एल्गा सेपरेट किया, यू विल यूज़ इट एज ए फूड ओनली. अब हम जाते हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्कस करने, दैट इज़ अ हार्वेस्टिंग द एल्गल बायोमास. इसको हार्वेस्ट करें कैसे करेंगे. आई हैव बोल्ड दीज लेटर्स सो दैट यू कैन रीड इट प्रॉपरली. और ये बहुत इंपॉर्टेंट है. एल्गा का कल्चर चलाना इज़ ओके, ईजी, बट एल्गा को सेपरेट करना इज़ ए डिफ़िकल्ट टास्क, क्योंकि ये पानी में घुला होता है. क्लोरेला की बात कर रही हूँ, पानी में बहुत मिक्स हुआ होता है. तो आपको क्या करना पड़ेगा, द सेल्स आर रिकवर्ड बाय कंसंट्रेशन, डी वाटरिंग एंड ड्राइंग. आपको जैसे आप एक कुछ ना थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी को ऊपर से निकालेंगे, पानी के ऊपर से लेंगे, उसको सेपरेट करेंगे, छानेंगे, उसमें से एल्गा सेपरेट करेंगे, विच इज़ ए वेरी टीडियस एंड टाइम कंज्यूमिंग टास्क. दूसरा तरीका है फ्लोकुलेंट्स ऐड करना. फ्लोकुलेंट्स मीन्स अल्मीनियम सल्फेट या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड या कैटाइनिक पॉलीमर्स आप अपने जो भी आपका पॉन्ड है उसमें ऐड कर देंगे. उससे क्या होगा, इससे ये होगा कि जितना भी आपकी एल्गी ऊपर झाग बन के ऊपर आ जाएगी, जैसे फ्रॉथ बन जाती है आपके किसी भी चीज़ में फ्रॉथ का बन जाना, और उस फ्रॉथ के साथ एल्गी जो है वो ऊपर सेपरेट सी आ जाती है, और उस फ्रॉथ को आप सेपरेट कर सकते हो. लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है,
वो प्रॉब्लम ये है कि एल्यूमिनियम सल्फेट, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और ये सब फ्लोकुलेंट्स झाग तो बना देंगे, लेकिन ये आपके एल्गी से सेपरेट नहीं किए जा सकते, ये आपके एल्गी के साथ ही रहेंगे, इसलिए इसको खाने में यूज़ नहीं कर सकते, इसको एज ए फीड यूज़ कर सकते हैं. मेथड ऑफ सेपरेशन एंड कंसनट्रेशन ऑल्सो फॉलोज सेंट्रीफ्यूगेशन करो आप, मतलब वहाँ से पानी की क्वांटिटी जिसमें एल्गी है उसको सेपरेट करो, उसको सेंट्रीफ्यूज करो या उसमें फ्लोकुलेंट डालो, लेकिन सेंट्रीफ्यूज और फ्लोकुलेंट दोनों भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन ये सब चीज़ें जो हैं इकोनॉमिकली फिजिबल नहीं है, बिकॉज इट इज़ वेरी टाइम कंज्यूमिंग, टीडियस एंड एक्सपेंसिव प्रोसेसेस, ये सब बहुत महंगा है. और सेंटिफ्यूज आपको पता ही है कि थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में सेंटिफ्यूज करना पड़ता है, तो इट इज़ ए वेरी टीडियस टास्क. क्लोरेला ग्रोन हैव टू बी प्लेस्ड आइदर इन आर्टिफिशियल लाइट और इन शेड टू प्रोड्यूस एट इट्स, ये मैं ये बात प्रोडक्शन डिफ़िकल्टीज की बात करूँगी. यहाँ पे प्रोडक्शन डिफ़िकल्टीज ये हैं एल्गा के केस में, हम डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन मैं दोबारा आपको नटशेल में बता रही हूँ. एक तो आर्टिफिशियल लाइट चाहिए अगर वहाँ पे नेचुरल लाइट नहीं आती है, और दूसरा प्रॉब्लम है अगर आप इसको फूड की तरह यूज़ करना चाहते हैं तो आपको पानी साफ रखना है, तो आपको कार्बोनेटेड वाटर डालना पड़ेगा. सो यू कैन थिंक अबाउट इट कि अगर आपको एक पूरा पॉन्ड बनाना है जिसके अंदर कार्बोनेटेड वाटर ऐड करना है, सो इट विल ऐड मिलियंस टू द प्रोडक्शन कॉस्ट. इतनी तो आपके क्लोरेला की वैल्यू भी नहीं होगी जितनी आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट बढ़ जाएगी. सो द एडिशनल कॉस्ट वुड रिक्वायर द हार्वेस्ट द क्रॉप एंड क्लोरेला टू बी अ वाइबल फूड सोर्स, तो हमें दूसरे तरीके इसके ढूंढने पड़ेंगे, सोफिस्टिकेटेड प्रोसेसेस. सो द प्लांट कुड रीच इट्स न्यूट्रिशन पोटेंशियल ओनली इन हाईली मॉडिफाइड आर्टिफिशियल सिचुएशंस. अनदर प्रॉब्लम वॉज डिवेलपिंग सफिशेंटली पैलेटेबल फूड प्रोडक्ट्स फ्रॉम द क्लोरेला. अब आपने इतनी मेहनत के बाद अगर क्लोरेला को सेपरेट भी कर लिया, तो इससे हमको फूड प्रोडक्ट्स बनाने में भी आगे बहुत मेहनत लगती है. तो ऑल दो दिस इज अ वेरी गुड एज ए फीड वी आर यूजिंग इट, बट एज ए फूड स्टिल देर हैज टू बी अनदर मैथड्स फॉर सेपरेशन एंड द प्रोसेसिंग. हार्वेस्टिंग द साइनोबैक्टीरिया स्पायरुलिना इज लेस ट्रबलसम. तो हम ये स्पायरुलिना की जो प्रोडक्शन है और इसका जो यूज़ है, इसकी अगर मैं बात करूं आपसे, तो मैं ये बोलूंगी कि स्पायरुलिना इज़ वेरी यूज़फुल. और क्योंकि स्पायरुलिना लेस ट्रबलसम, ऐसा क्यों है? क्योंकि स्पायरुलिना स्पायरल फिलामेंट्स का बना होता है. स्पायरुलिना स्पायरल होता है, स्पायरल फिलामेंट्स होता है, और इसके अंदर गैस वैक्यूल्स होते हैं इसके खुद के स्ट्रक्चर के अंदर. क्योंकि गैस वैक्यूल्स होते हैं, इट इज़ वेरी मच लाइटर इन वेट एंड इट विल फ्लोट ऑन द सर्विस ऑफ द वाटर. ये पानी में मिक्स नहीं होता, सरफेस के ऊपर रहता है. तो आप आराम से किसी भी सीव के साथ, छन्नी के साथ, बड़ी वाली जो हम यूज़ करते हैं अगर हम बात करें स्विमिंग पूल्स और पॉन्ड्स में, उनके अंदर जो छन्नी यूज़ की जाती है टू सेपरेट दी सॉलिड पार्टिकल्स और दी वेस्ट, उसके साथ आप इसको ऊपर से सेपरेट कर सकते हो और ये इजीली सेपरेट हो जाता है पानी से. तो इसको इतना ज़्यादा मेहनत नहीं लगती. एल्गल मैट्स जो आप सेपरेट करोगे आर फिल्टर्ड एंड सस्पेंशन ऑफ स्पायरुलिना इज ड्राइड विद हॉट एयर टू गेट फाइन पाउडर. इसके आप फाइन पाउडर बना सकते हो ड्राई करके, और उसके बाद एल्गी की प्रोडक्शन बहुत अच्छी होती है. हम बात कर रहे हैं स्पायरुलिना की, लेकिन स्पायरुलिना का प्रोडक्शन क्लोरेला से कैसे डिफरेंट है, दैट वी विल टेक इन द नेक्स्ट लेक्चर. ये मैंने प्रोडक्शन आपको बताई है जस्ट फॉर योर इन्फॉर्मेशन कि इतनी प्रोडक्शन ईयर की हो रही है प्रेजेंटली इन द वर्ल्ड. अगर हम कैलिफोर्निया की बात करें, वहाँ बहुत अच्छी 70 टन्स पर हेक्टेयर पर ईयर प्रोडक्शन हो रहा है. अगर हम बैंकॉक की बात करें तो 170 टन्स पर हेक्टेयर पर ईयर हैज बीन रिपोर्टेड टिल नाउ अबाउट दिस स्पायरुलिना प्रोडक्शन. So, in the next class, we will discuss about the spirulina. Thank you.